लड़की जैसे ही अपने चाकू को कटोरा में रखती है, वह अचानक गायब होकर प्राचीन काल में पहुंच जाता है, जिसका इस्तेमाल करके राजकुमार अपनी रक्षा करता है। इसके बाद एक माइक्रोफोन भी राजकुमार के पास आता है और उसे पता चलता है कि एक लड़की उससे बातें कर रही है, जिसके बाद ये अपनी प्राचीन लॉकेट कटोरे में डाल देता है। कुछ समय बाद लड़की को एक चिट्ठी मिलती है जो राजा ने लिखकर इसके लिए भेजी होती, जिसे पढ़कर इसे पता चलता है कि जादुई कटोरा के जरिए प्राचीन काल में सामान जा रहे हैं और वहाँ पर स्थिति बहुत खराब है और लोगों के पास खाने के लिए सामान नहीं। और ये पढ़कर लड़की जल्दी से अपने घर का सारा सामान इकट्ठा करती और एक चिट्ठी लिखकर कटोरा में रख देती और यह सारा सामान राजकुमार के पास आता है, जिसे देख यह प्रसन्न होता ही, लेकिन इसके सिपाही भी खाने का राशन देख खुश होते हैं और मजे से उसे खाकर बहुत आनंद लेते हैं।